अस्सलाम वालेकुम भाईजान। राणा अजमल साहब आए ने मुल्तान तो। इन्होंने 16 जानवर साढ़े को पेश किए ने, खरीद किए ने। ये बकाया राणा साहब आप ही तुहानू दसणगे साढ़े बारे। साढ़ा इरफान डेयरी फार्म तो, इरफान मेरा नाम है, हफीज़ और इरफान डेयरी फार्म। अस्सलाम वालेकुम जनाब। मैं मुल्तान बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी में मेरा इधर जो भाई थी तो वहाँ मैंने जानवर रखे हुए हैं। तो माशाल्लाह ये मुझे बहुत अच्छे साहिवाल नस्ल के, प्योर नस्ल के ये इरफान भाई ने मुझे ख़रीद कर दिए हैं। तो ये बहुत अच्छे हैं। बाकी अल्लाह ताला से उम्मीद है कि अल्लाह ताला इसमें बरकत डाले और इस काम को मैंने मज़ीद बढ़ाना है। अल्लाह खैर इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ये जी राना अजमल साहब ने माशाल्लाह सारा माल ख़रीदा है। 16 बछड़ियाँ प्योर साहिवाल की, एक से बढ़कर एक सिलेक्शन है। अल्लाह पाक राना साहब आपके नसीब में करे और इसमें दिन दुगनी और रात चौगनी अल्लाह पाक बरकत डाले। जिस मकसद के लिए ली हैं आपने, अल्लाह पाक कामयाबियाँ अता फरमाए। आपने ट्रस्ट किया सुपर टीवी पर, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। इरफान डेयरी फार्म को चूज़ किया, बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। साहिवाल और चोलिस्तानी मेन यानी कि ये बछड़ियाँ जो इनको डील करते हैं, इनके पास ब्रीडर होते हैं कभी कभार, लेकिन ब्रीडर भी बड़े ज़बरदस्त और टॉरी किस्म के ब्रीडर होते हैं माशाल्लाह। बाकी ये कलेक्शन सारी जो ख़रीदी है राना साहब ने, आपको सारे जानवर चेक भी करवाते हैं। और किसी भी भाई को अगर साहिवाल और चोलिस्तानी बछड़ियाँ चाहिए हों, छोटी बड़ी जो मर्ज़ी एज आप सेलेक्ट कर लें, उनके फार्म पे एट अ टाइम यानी कि कुछ 40 50 70 के करीब बछड़ी होती है। ये उन्होंने अलग जगह बनाई हुई है जहाँ पर जो जानवर आप निकालेंगे वो अलग होते जाएंगे। बाकी ये सिलेक्शन देख लें माशाल्लाह, खूबसूरत जानवर पसंद किए हैं। अल्लाह पाक राना साहब आपके नसीब में करे और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आप जल्द दोबारा भी ख़रीदने के लिए, मज़ीद जानवर ख़रीदने के लिए इरफान डेयरी फार्म से रजू करेंगे। तो और भी जो दोस्त देख रहे हैं हमें सुपर टीवी को, पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में, ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी को भी अपना नया सेटअप स्टार्ट करना हो या आपको चाहिए हो, थोड़े जानवर चाहिए हो, इरफान डेयरी फार्म के नंबर ऊपर चल रहे हैं। मेन डीलर हैं ये साहिवाल बछड़ियाँ और चोलिस्तानी बछड़ियों के, और इनके पास हर तरह की वैरायटी और कलेक्शन होती है। आप इंशाल्लाह इनके पास जाएं, जाके मेहमान नवाजी भी होगी और जिस रेंज का जानवर बोलेंगे उसी रेंज का जानवर आपको इनसे मिल जाएगा। ये सारे माल है जी। राना साहब अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता करे। आपने सुपर टीवी को चूज़ किया है और साथ में इरफान डेयरी फार्म को चूज़ किया है। ये माल इंशाल्लाह चंद घंटों में मुल्तान पहुंच जाएगा। आप ऑनलाइन आए, वहां से देख के इरफान डेयरी फार्म के पास और ये सिलेक्शन की है सारी। तो इंशाल्लाह कार्गो का सिलसिला इसी तरह चलता रहता है। इरफान डेयरी फार्म से पूरे पाकिस्तान के लिए कार्गो निकलती हैं। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर, रावलाकोट, बालाकोट, दीर, ये सब इलाकों में इंशाल्लाह डिलीवरी होती है। मज़ीद डिटेल के लिए आप इरफान डेयरी फार्म के नंबर्स पर रब्ता करें। वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट लाजमी करें।